इसका नाम क्रेनोन है। क्रेनोन इन्हें बताता है कि वो किसी और सैयारे से आया है। इसके लोग ज़मीनी लोगों को कमतर समझते हैं और इनसे कोई राब्ता नहीं चाहते, मगर ज़मीन और यहाँ के लोगों से मुताबिक मालूमात इकट्ठी करना इनका मशगला है। वो यहाँ अपना शौक़ पूरा करने के लिए आया है। इतने में जनरल पावर्स वहाँ आ जाता है। वो क्रेनोन को किसी मुल्क का जासूस समझता है जो इनके मुल्क में जासूसी की गर्ज से आया है। जनरल पावर्स अपने असिस्टेंट को क्रेनोन का जहाज़ तबाह करने को कहता है, मगर क्रेनोन अपने जहाज़ के गिर्द ना नज़र आने वाली दीवार बनाकर इसकी हिफाजत करता है।